नमस्कार। सर्दियों का मौसम आ रहा है और बदलते मौसम में अक्सर लोगों को सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ, कोल्ड, सांस लेने में समस्या, नाक बहना, जुकाम इत्यादि समस्याएं होती हैं। तो अगर थोड़ी सी सावधानी आप बरत लें तो इन सारी समस्याओं से आप बच सकते हैं। आपको क्या करना है, थोड़ी मात्रा में अदरक लेना है, उसके छोटे छोटे पीसेज आप काट के और उसको एक गिलास पानी में किसी बर्तन में डाल के थोड़ी मात्रा में अजवाइन, थोड़ी सी काली मिर्च, इसको तब तक गर्म करें जब तक कि पानी वो आधा ना हो जाए। जब आधा हो जाए तो उसको छान के रख लें और ध्यान रखें उसको गुनगुना ही सिप सिप करके पिएं। अगर आपको 1-2 बार में आराम मिल जाता है तो ठीक है, नहीं तो इसको दिन में आप 4 से 5 बार ले लेंगे, आपकी पूरी कफ बाहर निकल आएगी और आप पूरी तरीके से रिलैक्स हो जाएंगे। धन्यवाद।